بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمانوں کو امت بننے کی دعوت و پیغام حضرت مولانا محمد یوسف کاندھلوی صاحب رحمت اللہ علیہ نے اپنے وصال سے تین دن پہلے یعنی 26 ذی قعدہ بمطابق 30 مارچ منگل کے دن بعد نماز فجر رائیونڈ ضلع لاہور میں ایک اہم تقریر فرمائی تھی یہ آپ کی زندگی کی اہم آخری تقریر تھی آپ نے ایسے فرمایا دیکھو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے ساری رات مجھے نیند نہیں آئی اس کے باوجود ضروری سمجھ کے بول رہا ہوں جو سمجھ کے عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اسے چمکائے گا ورنہ اپنے پاؤں پر خود کلاڑی مارے گا یہ امت بڑی مشقت سے بنی ہے اس کو امت بنانے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے بڑی مشقتیں اٹھائی ہیں اور ان کے دشمنوں یہود و نصارہ نے ہمیشہ اس کی کوششیں کی ہیں کہ مسلمان ایک امت نہ رہیں بلکہ ٹکڑے ٹکڑے ہوں اب مسلمان اپنا امت بنا یعنی امت ہونے کی صفت کھو چکے ہیں جب تک یہ امت بنے ہوئے تھے چند لاکھ ساری دنیا پر بھاری تھے ایک پکا مکان نہیں تھا مسجد تک پکی نہیں تھی مسجد میں چراغ تک نہیں جلتا تھا مسجد نبی میں ہجرت کے 9 سال چراغ جلا ہے سب سے پہلا چراغ جلانے والے تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں وہ سن 9 ہجری میں اسلام لائے ہیں اور سن 9 ہجری میں تقریباً قریب قریب سارا عرب اسلام میں داخل ہو چکا تھا مختلف قومیں مختلف زبانیں مختلف قبیلے ایک امت بن چکے تھے تو جب یہ سب کچھ ہو گیا اس وقت مسجد نبوی میں چراغ جلا لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو نور ہدایت لے کر تشریف لائے تھے وہ پورے عرب میں بلکہ اس کے باہر بھی پھیل چکا تھا اور امت بن چکی تھی پھر یہ امت دنیا میں اٹھی جدھر کو نکلی ملک ملک پیروں میں گرے یہ امت اس طرح بنی تھی کہ ان کا کوئی آدمی اپنے خاندان اپنی برادری اپنی پارٹی اپنی قوم اپنے وطن اپنی زبان کا حامی نہ تھا مال و جائیداد اور بیوی بچوں کی طرف دیکھنے والا بھی نہ تھا بلکہ ہر آدمی یہ دیکھتا تھا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرماتے ہیں امت جب ہی بنتی ہے جب اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مقابلے میں سارے رشتے اور سارے تعلقات کٹ جائیں جب مسلمان ایک امت تھے تو ایک مسلمان کے کہیں قتل ہو جانے سے ساری امت ہل جاتی تھی اب ہزاروں لاکھوں گلے کٹتے ہیں اور کانوں پہ جو نہیں رینگتی امت کسی ایک قوم اور ایک علاقے کے رہنے والوں کا نام نہیں ہے بلکہ سینکڑوں ہزاروں قوموں اور علاقوں سے جڑ کر امت بنتی ہے جو کوئی کسی ایک قوم یا ایک علاقے کو اپنا سمجھتا ہے اور دوسروں کو غیر سمجھتا ہے وہ امت کو ذبح کرتا ہے اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی محنتوں پر پانی پھیرتا ہے امت کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے پہلے ہم نے خود ذبح کیا اور اب یہود و نصارہ نے تو اس کے بعد کٹی کٹائی امت کو کاٹا ہے اگر اب مسلمان پھر امت بن جائیں تو دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی ان کا بال بیکا نہیں کر سکیں گی ایٹم بم اور راکٹ ان کو ختم نہیں کر سکیں گے لیکن اگر وہ قومی اور علاقائی عصبیتوں کی وجہ سے باہم امت کے ٹکڑے کرتے رہے تو خدا کی قسم تمہارے ہتھیار اور تمہاری فوجیں تم کو نہیں بچا سکیں گی مسلمان ساری دنیا میں اس لیے پٹ رہا ہے اور مر رہا ہے کہ اس نے امت پنے کو ختم کر کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانی پر پانی پھیر دیا ہے میں یہ دل کے غم کی باتیں کہہ رہا ہوں ساری تباہی اس وجہ سے ہے کہ امت امت نہ رہی بلکہ یہ بھی بھول گئے کہ امت کیا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح امت بنائی تھی امت ہونے کے لیے اور مسلمانوں کے ساتھ اللہ کی مدد ہونے کے لیے صرف یہ کافی نہیں ہے کہ مسلمانوں میں نماز ہو ذکر ہو مدرسے کی تعلیم ہو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاتل ابن ملجم ایسا نمازی اور ایسا ذاکر تھا جب اس کو قتل کرتے وقت غصے میں بھرے لوگوں نے اس کی زبان کاٹنی چاہی تو اس نے کہا سب کچھ کر لو لیکن میری زبان مت کاٹو تاکہ میں زندگی کی آخری سانس تک اس سے اللہ کا ذکر کرتا رہوں اس کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علی کا قاتل میری امت کا سب سے زیادہ شقی اور بدبخت ترین آدمی ہوگا اور مدرسے کی تعلیم تو ابو الفضل اور فیضی نے بھی حاصل کی تھی اور ایسی حاصل کی تھی کہ قرآن پاک کی تفسیر بے نقط لکھ دی حالانکہ انہوں نے ہی اکبر کو گمراہ کر کے دین کو برباد کیا تھا تو جو باتیں ابن ملجم اور ابو الفضل فیضی میں تھیں وہ امت بننے کے لیے اور اللہ کی غیبی نصرت کے لیے کیسے کافی ہو سکتی ہیں یاد رکھو میری قوم میرا علاقہ میری برادری یہ سب امت کو توڑنے والی باتیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کو یہ باتیں اتنی ناپسند ہیں
कि हज़रत साद बिन अबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे बड़ी साहबी से इस बारे में जो गलती हुई, जो अगर दब ना गई होती तो उसके नतीजे में अंसार और महाजरीन में तफरीक हो जाती। उसका नतीजा हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दुनिया ही में भुगतना पड़ा। रवायत में यह है कि इनको जिन्नात ने कत्ल कर दिया और मदीने में यह आवाज़ आई और कोई बोलने वाला नज़र ना आया। अरबी में लिखा हुआ है। इस वाक़े ने मिसाल कर दी और सबक दिया कि अच्छे से अच्छा आदमी भी अगर कौमियत या इलाके की बुनियाद पर उम्मत बने को तोड़ेगा तो अल्लाह ताला इसको तोड़ के रख देगा। उम्मत जब बनेगी, जब उम्मत के सब तबके बिला तफरीक उस काम में लग जाएं जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे के गए हैं। और याद रखो, उम्मत बने को तोड़ने वाली चीज़ें, मामला तो माशरत की खराबियाँ। एक फर्द या तबका जब दूसरे के साथ नाइंसाफी और जुल्म करता है और इसका पूरा हक इसको नहीं देता, या इसको तकलीफ पहुंचाता है, या इसकी तहकीर और बेइज्जती करता है, तो तफरीक पैदा होती है और उम्मत पना टूटता है। इसलिए मैं कहता हूं कि सिर्फ कलमे और तस्बीह से उम्मत नहीं बनेगी, उम्मत मामलात और माशरत की इसलाह से बनेगी और सबका हक अदा करने और सबका इकराम करने से उम्मत बनेगी। बल्कि जब बनेगी, जब दूसरों के लिए अपना हक और अपना मफाद कुर्बान किया जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना सब कुछ कुर्बान करके, अपने पर तकलीफें झेल के इस उम्मत को उम्मत बनाया था। उम्मत बनने के लिए ज़रूरी है कि सबकी ये कोशिश हो कि आपस में जोड़ हो, फूट ना हो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मज़मून है कि क़यामत में एक आदमी लाया जाएगा जिसने दुनिया में नमाज, रोज़ा, हज, तबलीग सब कुछ किया होगा, मगर वह अज़ाब में डाल दिया जाएगा क्योंकि इसकी किसी बात ने उम्मत में तफरीक डाली होगी। उससे कहा जाएगा, पहले अपने इस लफ्ज़ की सज़ा भुगत ले जिसकी वजह से उम्मत को नुकसान पहुँचा। और दूसरा आदमी वो होगा जिसके पास नमाज, रोज़ा, हज वगैरह की बहुत कमी होगी। वह खुदा के अज़ाब से बहुत डरता होगा, मगर उसको बहुत सवाब से नवाजा जाएगा। वो खुद पूछेगा कि ये करम मेरे किस अमल की वजह से है। इसको बताया जाएगा कि तूने फला मौके पर एक बात कही थी जिससे उम्मत में पैदा होने वाला एक फसाद रुक गया और बजाय तोड़ के जोड़ पैदा हो गया। ये सब तेरे इसी लफ्ज़ का सिला और सवाब है। मदीने में अंसार के दो कबीले थे, औस और खजरज। इनमें पुश्तों से अदावत और लड़ाई चली आ रही थी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मदीना पहुंचे और अंसार को इस्लाम की तौफीक मिली तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और इस्लाम की बरकत से इनकी पुश्तों की लड़ाइयां खत्म हो गईं और औस और खजरज शीर और शकर हो गए। ये देखकर यहूदियों ने स्कीम बनाई कि किसी तरह इनको फिर से लड़ाया जाए। एक मजलिस में जिसमें दोनों कबीले के आदमी मौजूद थे, एक साजिशी आदमी ने इनकी पुरानी लड़ाइयों से मुतालिक कुछ शेर पढ़कर इश्ताल पैदा कर दिया। पहले तो जबानें एक दूसरे के खिलाफ चलीं, फिर दोनों तरफ से हथियार निकल आए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने जाकर कहा, आप फौरन तशरीफ लाए और फरमाया कि मेरे होते हुए तुम आपस में खून खराबा करोगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत मुख्तसर मगर दर्द से भरे हुए खुतबा दिया। दोनों फरीकों ने महसूस कर लिया कि हमें शैतान ने वरगलाया। दोनों रोए और गले मिले और ये आयतें नाजिल हुईं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही। तर्जुमा, ए मुसलमानों, खुदा से डरो जैसा उससे डरना चाहिए और मरते दम तक पूरे के पूरे मुस्लिम और खुदा के फरमा बरदार बंदे बने रहो। जब आदमी हर वक्त अल्लाह का ख्याल रखेगा, उसके खैर व अज़ाब से डरता रहेगा और हर दम इसकी ताबेदारी करेगा तो शैतान भी इसे नहीं बहका सकेगा और उम्मत फूट से और सारी खराबियों से महफूज रहेगी। वा तसीमु बिहब्लिल्लाहि जमीउन वला तफर्रकू, ये बड़ी आयत है। और अल्लाह की रस्सी को, यानी इसकी किताब पाक और इसके दीन को सब मिलकर मजबूती से थामे रहो, यानी पूरी इज्तिमाईयत के साथ और उम्मत पनी की सिफत के साथ सब मिलजुल कर दीन की रस्सी को थामे रखो और उसमें लगे रहो। कौम की बुनियाद पर, यह इलाके की बुनियाद पर, यह ज़ुबान की बुनियाद पर, या किसी और भी बुनियाद पर टुकड़े टुकड़े ना हो। और अल्लाह के इस एहसान को ना भूलो कि उसने तुम्हारे दिलों की अदावत और दुश्मनी ख़त्म करके जो पुश्तों से तुम में चली आ रही थी तुम्हारे दिलों में उल्फत पैदा कर दी और तुम्हें बाहम भाई भाई बना दिया। और तुम आपस में लड़ते वक्त दोज़ख के किनारे पर खड़े थे, बस गिरने ही वाले थे कि अल्लाह ताला ने तुमको थाम लिया और दोज़ख से बचा लिया। शैतान तुम्हारे साथ है, इसका इलाज यह है कि तुम में एक गुरोह ऐसा हो जिसका मौजू ही भलाई की और नेकी की तरफ बुलाना और हर बुराई और हर फसाद से रोकना हो। फिर एक आयत है, उम्मत में एक गुरोह वो हो जिसका काम और मौजू यही हो कि वो दीन की तरफ और हर किस्म की खैर की तरफ बुलाए, ईमान के लिए और खैर और नेकी के रास्ते पर चलने के लिए मेहनत करता रहे।
नमाजों पर मेहनत करे, जिक्र पर मेहनत करे, बुराइयों और मुसीबतों से बचाने के लिए मेहनत करे और इन मेहनतों की वजह से उम्मत एक उम्मत बनी रहे। एक आयत है जिसका तर्जुमा शायद नीचे है, जो लोग इन हिदायतों के बाद भी शैतान की पैरवी करके और अलग अलग राहों पर चल के इख्तलाफ पैदा करेंगे और उम्मत के उम्मत पने को तोड़ेंगे तो उन पर अल्लाह की सख्त मार पड़ेगी। उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम, दीन की सारी तालीम और सारी चीज़ें जोड़ने वाली और जोड़ने वालों के लिए हैं, इनके बरखिलाफ़ जिन्होंने फूट डाल के और फूट वाले आमाल करके उम्मत को तोड़ा होगा, वो क़यामत के दिन कब्रों से काले मुंह उठेंगे और उनसे कहा जाएगा कि तुमने ईमान और इस्लाम के बाद कुफ्र वालों का तरीका इख्तियार किया, अब तुम यहाँ दोज़ख़ का अज़ाब चखो। और जो ठीक राह पर चलते रहे होंगे उनके चेहरे नूरानी और चमकते हुए होंगे और वो हमेशा अल्लाह की रहमतों और जन्नत में रहेंगे। मेरे भाइयों और दोस्तों, ये सब आयतें उस वक्त उतरी थीं जब यहूद ने अंसार में फूट डालने की कोशिश की थी और इनके दो कबीलों को एक दूसरे के मुकाबले खड़ा कर दिया था। इन आयतों में मुसलमानों की बाहमी फूट और लड़ाई को कुफ्र की बात कहा गया है और आखिरत के अदाब से डराया गया है। आज सारी दुनिया में उम्मत पना तोड़ने की मेहनत चल रही है, इसका इलाज और तोड़ यही है कि तुम अपने आप को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत में लगा दो। मुसलमानों को मस्जिदों में लाओ, वहाँ ईमान की बातें हों, तालीम और जिक्र के हल्के हों, दीन की मेहनत के मशवरे हों, मुख्तलिफ तबकों के, मुख्तलिफ बिरादरियों के और मुख्तलिफ जबानों वाले लोग मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर उन कामों में जुड़ें। हम उम्मत बनाने की बात कर रहे हैं या उम्मत पना तोड़ने की? हम किसी की गीबत और चुगलखोरी तो नहीं कर रहे, किसी के खिलाफ साजिश तो नहीं कर रहे। ये उम्मत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून और फाकों से बनी थी। अब हम अपनी मामूली मामूली बातों पर उम्मत को तोड़ रहे हैं। याद रखो, नमाज छोड़ने पर भी इतनी पकड़ नहीं होगी जितनी उम्मत के तोड़ने पर होगी। अगर मुसलमानों में उम्मत पना आ जाए तो वो दुनिया में हरगिज जलील ना होंगे, यानी हर मुसलमान दूसरे मुसलमान के मुकाबले में छोटा बनने और जिल्लत और तवाज़ो इख्तियार करने को अपनाए। तहकीर और तमस्खुर और तजस्सुस और गीबत सब वो चीज़ें हैं जो आपस में तफरक़ा पैदा करके उम्मत पने को तोड़ती हैं। इन सब को हराम करार दिया गया। यहूद नबियों की औलाद हैं, उसूल तोड़े तो अल्लाह ने ठोकर मार के इनको तोड़ दिया। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन बुत परस्तों की औलाद थे, उन्होंने चमकाने वाले उसूल इख्तियार किए तो अल्लाह ने इनको चमका दिया। दोस्तों, अपने को इस मेहनत पर झोंक दो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में उम्मत पना आ जाए। अब इसका अहतमाम करो कि मुख्तलिफ कौमों, इलाकों और तबकों और मुख्तलिफ जबान वालों को जोड़ जोड़ कर जमातों में भेजो और उसूल की पाबंदी कराओ, फिर इंशाअल्लाह उम्मत बनने वाला काम होगा और शैतान और नफ्स खुदा ने चाहा तो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगे। इसके बाद हजरत मौलाना ने देहात में मेहनत करने और फिजा बनाने पर खसूसियत के साथ जोर दिया और हज़्ब मामूल दुआ और तकरीर फरमाई। आज हजरत जी मौलाना साद साहब बिलाशुबा इस बात के मुस्तहिक हैं कि इनके दादा की रहलत पर इनसे ताज़ियत की जाए, मगर आज हर वो शख्स इनकी तरह ताज़ियत का मुस्तहिक है जिसने मरहूम को पहचाना, इनसे महज अल्लाह के लिए लगाव पैदा हुआ और इस दौरे जवाल में इसने मरहूम और मकफूर मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह को इस्लाम की खिदमत के लिए काबिल एतमाद पाया। मौलाना की रहलत अगरचा सदमा है तो सब मुसलमानों के लिए, अगर नुकसान है तो पूरी उम्मत का। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।